हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू योर चैनल। दिस योर बॉय ईशान मिर्जा। आ चुका हूँ मैं एक बहुत अच्छी पीसी बिल्ड की वीडियो लेकर। बहुत औसम वीडियो बनी है, बहुत मज़ा आने वाला है यार। तुम लोगों को मेरे साथ जितना मज़ा मुझे ये पीसी बिल्ड करवा कर नहीं आया, उससे ज़्यादा मज़ा ये तुम लोगों को सिनेमैटिक शॉट्स एंजॉय कर पता चलेगा। मैं आज अपना यूट्यूब का करियर फुल टाइम स्टार्ट करने जा रहा हूँ। मुझे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करे बिना मत जाना, बेल आइकन ऑन कर देना। जैसे जैसे मैं नई नई वीडियोस डालूंगा वैसे तुम्हारे पास नोटिफिकेशन आ जाएगी। ये वीडियो को अपने सारे दोस्तों में शेयर करना। जिसको मेरी तरफ पीसी बिल्ड करवाना होगा ज़रूर मुझे वीडियो कमेंट करके बताना। मैं सारी इंक्वायरी दे दूंगा। मैंने कहाँ से पीसी बिल्ड करवाया, मैंने कौन सी रैम यूज़ करी, मैंने कौन सा ग्राफिक कार्ड यूज़ करा, एनीथिंग कुछ भी इंक्वायरी चाहिए होगी। चलो अब मेरे बारे में जान लो थोड़ा। मेरा नाम है ईशान मिर्ज़ा। मैं एक ई कॉमर्स ऑपरेशन मैनेजर हूँ। मुझे यूट्यूब का करियर स्टार्ट करने का बहुत टाइम से मन था, लेकिन मेरे पास कुछ भी नहीं था। मेरे पास एक अच्छा कैमरा नहीं था, मेरे पास लैपटॉप नहीं था, मेरे पास कुछ भी नहीं था। आज मेरे पास सारी चीज़ें आ चुकी हैं। अब मैं यूट्यूब पे रेगुलर रहूँगा। बहुत मज़ा आने वाला है मेरे साथ। एंड तक बने रहना वीडियो के सिनेमैटिक एंजॉय करो।